देख बेटे, अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरे बस की कुछ नहीं है। तू भी बड़ा हो गया है, तू अब जिम्मेदारी संभाल। ये सारा भी जितना कारोबार है, जितना भी, सब तू रख ले। तू भी क्या याद रखेगा तुझे ऐसा बाप मिला? सब कारोबारी तू रख लेगा। अजी मेरा लोड़ा, ये 2-4 पकौड़ी 2-4 जलेबी रख के क्या कैसे रहोगे? सब तेरा, जैसे पूरी मारुति की एजेंसी मेरे ही नाम में कर रहे हो। ये सब करने के लिए ना बनाऊं मैं उड़ने के लिए बनाऊं। उड़ के दिखाइए, उड़ के दिखा, उड़। मतलब ऐसा वाला उड़ना नहीं, काम तो मैं करूंगा पापा, लेकिन बड़ा काम करूंगा। मैं एक फिल्म बनाऊंगा, उसका डायरेक्टर बनूंगा मैं।